6 महीने ਦੇ ਘੱਟ ਵਿੱਚੋਂ ਘੱਟ 20-22,000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਚਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹਿਸਾਬ ਕਰੋ 20-22 ਨਾਲ 20,000 ਨਾਲ ਗਣੋ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਸਾਲ ਕਿਤੇ ਥੀ ਨੇ 40 ਲੱਖ थी ने डूडू 3 बच्चे दे माना जा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरोफियास होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात कर रहा हूँ। आज मेरे भाई बाबा बिलाल के पास पहुँचे हैं। आज आपको ना कुछ बकरियां मेरे भाई आपको ना पुआ के आपको दिखा रहे हैं, एक एक करके आपको ना पुआ के आपको दिखवा रहे हैं। आज बकरियों की ना पहचान करवाते हैं बाबा बिलाल के पास जो बकरी है। आज इंशाल्लाह इस वीडियो में मेरे भाई आपको बहुत मज़ा आएगा। आपने वीडियो सिर्फ आपने मुकम्मल आपने एंड तक आपने देखनी होगी और एक एक बकरी की इंशाल्लाह मैं आपको पहचान करवाऊंगा। आपको मज़ा आएगा बकरी की पहचान कैसे करनी चाहिए, बकरी के गब्बन का पता कैसे चलता है। एक एक बात इंशाल्लाह बाबा जी से ना पूछ के इंशाल्लाह आगे आपको बताएंगे। आपको मज़ा आएगा। लेना देना नसीब की बात होती है, सिर्फ आपने वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। अपना शौक़ पूरा करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। बाकी मैं आपको बैक कैमरे से इंशाल्लाह मैं आपको वीडियो बना के आपको दिखाता हूँ। बाबा जी से मालूमात भी लेते हैं, आपको मज़ा आएगा। बाबा जी से पूछेंगे ये कौन सी ब्रीड दिखा रहे हैं, कितनी बकरियाँ, पूरी तफसील इंशाल्लाह पूछ के आगे आपको शेयर करते हैं। और सबसे पहले ये मेरे भी आपको बैक कैमरे से अल्हम्दुलिल्लाह बकरी की आपको पहचान करवाने लगा। ये माशाल्लाह कैसे कतार में माशाल्लाह बकरियां खड़ी हैं। ये सबसे हैवी क्वालिटी वाली बकरियां हैं। एक ऐसी बाबा जी की ना पहले लाट में अल्हम्दुलिल्लाह वो दिखा चुका हूँ, वो अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी से पूछेंगे वो अभी रहती हैं या सेल हो गई हैं, वो भी आपको खुद बता देंगे। उससे अलावा अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत ही ज़बरदस्त एक प्यारी लाट अल्हम्दुलिल्लाह आपको बना के दिखाई है। मुझे बहुत ही लोगों ने भाइयों ने कॉलें किया, यार यूसुफ भाई आपने मैं कोई 10 बकरियां को ऐसा कोई प्यारा सेट बना के दिखाए जो हम ख़रीदने के लिए हम मजबूर हो जाए। बाकी बाबा जी से मालूमात लेते हैं, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा जी कैसे हैं? दुआ बाबा जी, शुक्र है अम्मा ने अल्लाह। बाबा जी सबसे पहले अपना तारुफ कराइए। बिलाल खास डेरा वाली खान। बाबा जी आज मैं घनाया डा बकरे दी लाट फिरावे अगे मरो कई दफा में काला किचन यार साकू वो जी लाट दे चिर आगे आन ओ वेक गयान। ए नवी लाट है माशाल्लाह। इन्हें दा प्रिंट देखो, कमोरा पटेरा ते मीरपुर मथेलू नस्ल त्रैवन के त्रय नस्ल गभान घट विचो घट 3.5 महीने जान अस्करा बकरियां वे तैयार हैं। पहला वारा ते दूजा वारा जरा रेट दे सा बहु मुनासिब रेट दे सा बिने गोड फार्म आ जाएगा ना 3000 सस्ता दे सा फर। बाकी एक एक बकरी को दे दो चेक करें दो। बाकी गैर मुल्क वेदन कमा कमा थक पदन जो उथा खोते लड़ीन इवें लड़ीज वाला दन कैसा कनी ए सेट जिनो तुसा एक साल तकरीबन 20 लाख दी ऑफर इनाम में घट विचो घट डूडू 3 बच्चे देवना जा, डूडू 3 किलो खीर देवना जा। गैर मुल्क जेरे कमावन देना ना उथा खोते अंगर लड़ीज वाला दन बलदन जरले 1125 ते चढ़े वदे बी कैसा कनी डा बकरियां दा सेट माशाल्लाह। डा बकरियां दी जेरी कीमत होसी ना 6 महीने दे घट विचो घट 20-22,000 रुपए दी इन्हां दी बच्चा ते तुसा आप हिसाब करो 20-22 नाल 20,000 नाल गणो 6 महीने दी साल किती थी ने 40 लाख थी ने डूडू 3 बच्चे देवना जा। सही को देखो चेक करो। अच्छा बाबा जी ये बताएं टोटल तादाद के हिसाब से कितनी बकरियां हैं? 10 बकरियां। और कितने सुआ में है? पहला सुआ तो दूसरा सुआ। पहला और दूसरा सुआ मुंह से क्या है? दंदे 4 दांत 6 दांत 6 दांत 4 दांत। अच्छा एक एक बकरी आप करके दिखाएं। और सबसे पहले ये बताएं आपके पूरा पाकिस्तान में कार्गो है या नहीं है? कार्गो है भाई, कार्गो एक शर्त तो करे सा पैसे बैंक अकाउंट मंगवे सा पहले बाद अपनी तस्वीर दिखले सा गाल करवे सा। अच्छा ये कम से कम कितना टाइम की बना है? ज्यादा से ज्यादा कितने? घट 3.5 महीने जान बाद विचो बाद तैयार बकरा कोई 10 डे कटसी कोई 15 डे कटसी। ठीक होगा। अच्छा बाबू जी आप एक एक बकरी की पहचान करवाएं। जा ए दे दो जो फायदे के लिए भाइयों के फायदे के लिए बकरी हो ना, आप हमेशा वही लेके आया करो जो कल को उनको ज्यादा फायदा हो, इजाफा हो। और तो मैं दिख लेना ये बकरियां क्यों दिख लेना बार बार एक सर्दी गर्मी बर्दाश्त करा जान ए बार हो खावन पीवाना जान ए फार्म आजा माल नहीं। अच्छा आप चला के दिखाओ, एक एक करके दिखाना। ये देखो बकरी का प्रिंट ही देखो, बकरी का कानी देखो माशाल्लाह 3.5 महीने की गभान है। नंबर है मेरे भैया आपको जो बकरी आपको पसंद है ना आप उनका स्क्रीनशॉट लेके आप कार्गो भी ले सकते हैं और इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। मैं आपको वीडियो मेरे भैया आपको मुकम्मल आपको तफसीलन आपको दिखाऊंगा। नंबर 2 पे आपको दिखा रहे हैं तैयार बकरी है। देखो ये दे चढ़ाई ना देख माशाल्लाह
कट्ठे डाडे कट्ठे 5 डे। और ये भी देखिए नंबर 2 पे माशाल्लाह आपको दिखा दे। एक एक बकरी का मेरे भाई दिखाने का क्या मकसद है, क्योंकि मकसद ये है मेरे भाई आपको कंफर्म होना चाहिए। आपको अगर लाट की समझ आती है लाट भी मिलेगी। अगर आप 1-2 लेना चाहते हैं ना, उनका स्क्रीनशॉट लेके ना बाबा जी का नंबर मौजूद है वीडियो में, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सएप करके ना आप कार्गो भी ले सकते हैं। अगर आना चाहते हैं आप खुद भी आप आ सकते हैं। नंबर आपको 3 पे आपको दिखा रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह ऐसी बात हो। और नंबर 3 पे ये कितने टाइम की गबन है? ये 4 महीने की। 4 महीने की मेरे भाई गबन आपके सामने माशाल्लाह। मेरे भाई आप एक कारोबार करें, बिजनेस करें माशाल्लाह। अपने कारोबार में अपने बिजनेस में मेरे भाई बहुत ही फ़ायदा है। चंद पैसे लगा के आप लाखों कमा सकते हैं, हज़ारों लगा के आप लाखों कमा सकते हैं इंशाल्लाह। इस काम में बहुत ही बरकत है मेरे भाई। नबियों की सुन्नत। मैं तो अपने भाइयों को दोस्तों गुजारिश करता हूँ मेरे भाई आप इस गोट फार्मिंग में आप आएँ। ये 4 महीने की है अभी। ये भी 4 महीने की है। और आपके सामने नंबर 4 पे आपको दिखाते हैं, ये भी 4 महीने की गब्बन है। वैसे मेरे भाई ये जो बकरी है ना, आल पूरे पाकिस्तान में किसी भी आप जगह पे रखना चाहते हैं ना, अब बग़ैर फिक्र हो के आप इन बकरियों को रख सकते हैं। जब आपका दिल करे आप आए। डिजाइन देख माशाल्लाह माशाल्लाह। पटेरी ये देखिए ना मेरे भाई आप ऐसे एक्टिव जानवर रखे मेरे भाई। अगर आप यूरोप, आप इटली, फ्रांस, दुबई, मलेशिया, कतर, ओमान, मतलब दुनिया में कहीं भी मुल्क में चले जाते हैं ना आप मजदूरी करने के लिए मेरे भाई, आप एक नबियों के सुन्नत है मेरे भाई, आप इसी काम में हैं। इसी काम में अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा मेरे भाई। बाकी ये भी तैयार हो रही है ना, ये भी आपके सामने। ये कितने सूबे में? पहले सुबह में माशाल्लाह ये बकरी है। आपको दिखाया नंबर 6 पे अल्हम्दुलिल्लाह आपको बकरी आपको दिखा दिया। बाकी भी आपको एक एक करके आपको दिखाते हैं मेरे भाई, क्योंकि आप उससे बकरा लें मेरे भाई जो बहुत ही पुराना आदमी हो, उससे लेंगे क्योंकि उससे आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है। अच्छा बाबा जी, ये पहला सुआ, ये कौन सी नस्ल है? मीरपुर मथेलू अजरक कलर है। मीरपुर मथेलू और अजरक कलर में आ रही है। आपके सामने कितना टाइम की गबन है? ये 3.5 महीने की गब्बन है मेरे भी आपके सामने। अच्छा बाबा जी ये बताएं इन बकरियों की आपने वैक्सीन की हुई है या नहीं की? अच्छा ऐप नुक्सा पा गए, ठीक हो। अच्छा इनके एवरेज बताओ, बच्चे तकरीबन कितनी देती हैं साल में? अच्छा अच्छा मेरे 2 तो 3। अच्छा वैसे बाबा जी मैंने आपसे ये भी पूछना है, अगर 6 महीने के इनका बकरा हो या बकरी हो ना, वो कम से कम कितने की सेल होगी? घट 6 महीने का जरा बकरा होसी ना, घट 40,000 50,000 का माशाल्लाह। साल दा जरा होसी लाख 1.5 लाख। इसकी ज्यादा डिमांड कहाँ पे होती है? पूरा पाकिस्तान है तो नहीं है। ठीक होगा। ये कौन सी नस्ल है? फौजी शेरा प्रिंट। फौजी और शेरा प्रिंट। और ये कितने पहला सुबह में है? ये कितने टाइम का बना है? 3.5 महीने। 3.5 महीने की मेरे भैया। आपके सामने बाबा जी से पूछ के आगे आपको बात शेयर करने लगा हूँ मेरे भाई। और आप डायरेक्ट आप मालिक से रब्ता करें, इनके मालिक से नंबर वीडियो में मौजूद है मेरे भाई, आप इनके साथ रब्ता करें। क्योंकि अच्छा बाबा जी ये बताएं आपके पास जो बकरियां ना, ये गाँव की बकरियां या कोई फार्म वनडे पे पली हुई है? बाबा ये छेड़ दा माल है, फार्म शारा माल ऐसा नहीं। ज्यादा एक्टिव कौन सा माल होता है? हर बंदे को पता है बिल्कुल क्या एक्टिव माल है। फार्म दे कुकर रखो, फार्म में कुकर झलो ना, वो अपना बदल नहीं चाह सकती। सही हो गया। अच्छा ये देखे बात, ये कितने टाइम का बना है? ये 4.5 महीने। 4.5 महीने की मेरे ये गब्बान बकरी है। आपके सामने इन्होंने दूध बिल्कुल ख़त्म कर लिया। अब ये दूध डालेंगे माशाल्लाह। अगर ये ऐसी चीज़ कामयाब बकरियां रखनी है, कामयाब गोट फार्मिंग करनी है ना, आप रब्ता करें इंशाल्लाह। लाइक शेयर जरूर करें सन, लाइक शेयर घट पान शायद को देखो माशाल्लाह। आपके सामने माशाल्लाह चीज़ें मेरे भैया आपने चेक करने होगी। मंडी तो घेन के अंदर बड़ा चौथी बार माल बीमार थी वे में, वैक्सीन शुदा हो जाता नहीं, बड़ा बीमार तो आपे थी। अच्छा बाबा जी वैसे इनको चला फिरा के भी दिखाना चाहिए, क्योंकि पता चले ये किस तरह की बकरी हैं। चला के दिखाना, क्योंकि आगे भाइयों को कंफर्म होना चाहिए। आपके सामने मेरे भी आपको चला के भी आपको दिखा रहे हैं, बकरियों की पहचान करनी होगी इंशाल्लाह मेरे भी आपको मज़ा आएगा। मेरे भी चला फिरा के भी आपको दिखा रहे हैं। जो दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहता है ना मेरे भी, ऐसी गब्बन तैयार बकरियां रखें जिसकी डेट बिल्कुल ही करीब हो, क्योंकि अगर आपके पास होगा ना ये बच्चे देंगे ना आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर गब्बन बकरियां आप यहाँ से लेंगे आपको फ़ायदा होगा। अगर आप कहते यार बच्चों वाली बकरियाँ चाहिए, बच्चों वाली ऐसी बकरी मेरे भाई लाख से ऊपर मिलते हैं, नीचे नहीं मिलते।
बच्चे ना मैं लाख लाख दी बकरी ना दे वहां। अच्छा, आपके सामने मेरे भाई वैसे बाबा जी कहते हैं मेरे पूरे पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना या मंडी हैं 10,000 उन कितने रह सस्ते 30,000 बकरी सस्ते देंगे। मेरा अपना जानवर है मैं पता नहीं किवें विच रखना ना मैं फार्म आ जा कुड़े मैं 50 60 हजार दी ना दे वहां। सही हो गया। आपके सामने मेरे भाई आप अच्छी खरीदारी कर सकते हैं इससे आके। अच्छा बाबा जी आपके पास अगर कोई ज्यादा भाई बकरियां लेना चाहे आपके पास मौजूद है? बाबा मेरे कने 5,000 20,000 बकरी जो घिनसन ना मेरे कने मौजूद उस टाइम मौके पे दे देंगे। अच्छा आप इनकी क्या डिमांड करने लगे हैं? कहीं दी सोच कहना उस बेली क्या रेट देने मुकम्मल वीडियो देख सो वीडियो दे आखिर रेट लगा पिया उसे लाट दा 4.5 लाख रुपया 4,50,000। 4,50,000 ठीक है। हेकड़ू घिनसी ओंदे मुताबिक आपके सामने रेट वगैरह मेरे भाई पूछ के आपको बता दिया। कोशिश करे सा जो जरा हेकड़ू घिनसी ज्यादा रेट ना घिनसा 2-4 हजार दा फर्क लाजमी 2-4 हज़ार के रेट में फर्क होगा। कार्गो होगी कर देंगे।